गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे आप लोग सब। आज वन सेकेंड आए क्लास यूकेजी और वन के लिए जो साउंड ऑफ द वॉवेल्स वो है, ठीक है। अभी तक हमने साउंड ऑफ द वॉवेल ये ई आई तक लिखे थे 3, ठीक है। आज हम लोग पढ़ रहे हैं वो, और एक और बच्चे को यू, वो नेक्स्ट वीडियो में देंगे, ठीक है। तो आज हम लोग फिर से जानेंगे कि वो जो वॉवेल होता है उसके साथ जो वर्ड बनता है उसको हम लोग कैसे प्रोनाउंसिएट करेंगे, कैसे उसको उच्चारण करेंगे, है ना, उसके बारे में देखेंगे। जैसे कि हम लोग उसको पढ़ लिए या की मात्रा जो पढ़ते हैं, तो वो हम लोग अम्बो वो कैसे होता है, ऐसे होता है, एक ऊपर एक नीचे। और यहाँ पर कुछ भी का खा गा, जैसा कि एक वीडियो में हम आप लोग सबको बताए थे 12 खड़ी वाला जो मात्रा लिखने के लिए उसके साथ, ठीक है। तो यहाँ पे ये वो उसको हम लोग वो पढ़ते हैं, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ कुछ सारे वर्ड्स को हम लिखे हैं और उस सारे वर्ड्स को हम लोग एक एक करके देखेंगे कैसे लिखाता है। सबसे पहले यहाँ पे क्या है, एस, और एस से क्या होता है हम लोग जानते हैं, सा होता है ना। अरे क्या वो, तो यहाँ ये वो की मात्रा यानी कि यहाँ दे देंगे ऐसे और ऐसे, सो हो गया। अरे क्या बी, तो बी से क्या होता है, बा यानी कि सो। अभी इसको हम लोग जो लिखे हैं, तो अभी ये जो लिखे एस ओ बी, ये क्या होगा मेरा सोप, तो हम लोग इसको क्या पढ़ेंगे, सोप पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे क्या है, आर, आर से क्या आता है, रा, और वो से रमोरो, और डी से क्या आता है, डा। ये क्या हम लोग पढ़ेंगे, इसको रोड पढ़ेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पी से क्या होता है, पा, और वो से अमो पो, और डी से डा, पोड, है ना। तो ऐसे उच्चारण हम करते जाएंगे। इसको भी देखते हैं, यहाँ एन है, एन से क्या पढ़ेंगे, ना, और एन ओ से नो, और डी से डा, नोड। सी ओ से क्या पढ़ेंगे इसको, को, और डी से डा, इसको कोड पढ़ेंगे। एस से क्या गया, यही सो, और डी से डा, सोड। यहाँ पे सी ओ से क्या पढ़ेंगे, को, और टी से क्या पढ़ेंगे, टा, कोट, ठीक है। समझ में आ रहा है। अभी हम इसका मीनिंग नहीं लिखा रहे, हम सिर्फ पढ़ने के लिए उच्चारण बता रहे हैं। आप लोग को घर में क्या करना है, सारा वर्ड्स को लिखना है और 2-3 बार पढ़ना है, ठीक है। इसको देखते हैं, एच ओ पी लिखा हुआ है, और एच से क्या होता है, आप लोग सबको जानते हैं, एच से क्या होता है, हा होता है, और हम से हम वो हो, और पी से क्या होता है, पा, ये हो गया मेरा हॉप, ठीक है। उसके बाद सी ओ पी, सी ओ से कम्बो को, और पी से पा, कॉप। उसी तरह से बी ओ पी, बम्बो बो, पा, बोप। एम ओ एम, ममो मो, मा, मोम, है ना। ऐसे हम लोग इसको पढ़ते जाएंगे। एल ओ से क्या था, लम्बो लो, और जी से गा। यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे, लम्बो लो और गा। ये क्या हो गया, लो हो गया, है ना। ये जे से क्या हो गया, जा, जमो जो, और जी से जा, गा। ये क्या हो जाएगा, जो हो जाएगा। एम ओ टी, मम्बो मो, और टा, ये मोट, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ देखेंगे, पी ओ टी पोर्ट, एन ओ टी नॉट, एल ओ टी लॉट, ठीक है। देखेंगे यहाँ पम्बो पो, टा, पोट। एन ओ नमो नो, और टी से टा, नोट। एल ओ टी लम्बो लो, और टी से टा, लोट। एच ओ टी हमो हो, टा, होट। गमो गो, टा, गोट। जी ओ डी गमो गो, और डी से डा, गोड। ममो मो, डा, मोड। मोड कैसे हुआ ये, एम ओ से ममो मो, और डी से डा, ठीक है। उधर एक और है, हम लोग इसको देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। इधर से देखते हैं, से हो गया टा, वो से टमोटो, वो क्या देख लिया हम, यहाँ मात्रा लिखा दिए, है ना, वो टमोटो, और पी से पा। उसी तरह से डी से हो गया डा हो गया, और वो तो एक नीचे एक ऊपर, डो हो गया, टी से टा, डोट। इसको हम डॉट ऐसे पढ़ेंगे, हालांकि लिखाता है लेकिन ऐसे होता है डॉट, ठीक है। आर पी ओ पी पॉप, इसको ऐसे पॉप ये होता है, लेकिन इसको हम लोग पॉप पढ़ते हैं, यहाँ ऐसे होता है पॉप, ठीक है। मॉप, मॉप, एम ओ मॉप। आर ओ टी रॉट, रमो रो, और क्या आता है, टा, रॉट। एल ओ बी लो, लमो लो, और बी से बालब, और टमोटो, और एस से क्या आता है, टॉस, है ना। तो एक यहाँ पे आज जो साउंड ऑफ द वॉवेल वो था, इसमें से क्या किए कि जितने सारे वर्ड सभी में वो आया है,
है ना, आप लोग दिखता होगा यहाँ पे सारी तरफ वो है ना। ये वो का हम लोग उच्चारण जो होता है वो कैसे करते हैं कि SOB हम लोग इसको सोब पढ़ेंगे, रोड पढ़ेंगे, पॉड पढ़ेंगे। तो इस तरह से अगर हम लोग इस सारा वर्ड्स को वो लिखेंगे और उसको उच्चारण करेंगे, बार बार बोलेंगे ना, तो हम लोग को जहाँ कहीं वो की मात्रा वाला जो वर्ड आएगा वो हम लोग पढ़ने के लिए उसको सीख जाएंगे। तो आप लोग को क्या करना है, घर में इस सारे वर्ड्स को 2 बार 3 बार लिखना है, ठीक है। 3 बार कॉपी में लिखना है और 3 बार लिखने के बाद इसको पढ़ना है, ठीक है। घर में जो गार्जियन होंगे उनके सामने पढ़ना है SOB सोब, ROD रोड, POD पोड, NOD नोड। इसी तरह से जितने सारे वर्ड्स लिखा है सारे वर्ड्स को क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। तो पढ़ करके आप लोग फिर से कॉपी में लिख करके और फोटो खींच करके व्हाट्सएप में आप लोग भेजेंगे, ठीक है। आई होप ये साउंड ऑफ द वोवेल्स आप लोग को समझ में आया होगा और घर में प्रैक्टिस कीजिए। उसके बाद फिर से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसका नेक्स्ट टॉपिक देंगे, ठीक है। साउंड ऑफ द वोवेल क्यों देंगे, ओके। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।